बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वादी कश्मीर की सैर, इसका एक इंट्रो है छोटा सा ये, जहाँ पे आप नीलम वैली की बर्फ़बारी देखेंगे। साथ साथ में थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन इस वादी कश्मीर की और उसमें डिफरेंट जो विलेजेस हैं और डिफरेंट ऐसे मकामात जहाँ पर आप विज़िट कर रहे होंगे, तो वहाँ पे आपको साथ साथ में नेक्स्ट व्लॉग में जो आप देख रहे होंगे तो आपको वहाँ पर उसकी लेबलिंग भी मिल जाएगी, जो एरियाज़ मैंने विज़िट किए थे उनकी। इसके अलावा ये तमाम इन्फॉर्मेशन का क्लिप आपके लिए है। अब मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वाला ट्रिप नॉलेजेबल भी रहेगा। आपको याद है जब हम छोटे हुआ करते थे ना, तो सफ़र वसीला ज़फ़र के नाम से एक हम ऐसे भी लिखते होते थे। वो जो ऐसे था उसकी रियलिटी है इस सारे क्लिप में। आपको इंफॉर्मेशन भी मिलेगी। यहाँ पे 35 फेमस विलेजेस हैं, पिकनिक स्पॉट्स हैं। गुरेज में जो टूरिस्ट रेस्ट हाउस है, डावर के एक प्लेस के पैलेस के मस्तान के पास। इसके अलावा खुंजराब जो कि गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान और पाक चाइना बॉर्डर के पर बना हुआ है, उसको भी आपको देखने का मौका मिलेगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप मेरे साथ साथ इंजॉय करेंगे, ना सिर्फ स्नोफॉल को बल्कि इस तमाम इन्फॉर्मेशन को जो आप कहते कर रहे होंगे। देखिए मज़ीद।
जनाब, मुझे उम्मीद है कि इन हाइलाइट से ही आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि अपकमिंग ब्लॉग कितना इंटरेस्टिंग होने वाला है। कर लीजिए चैनल को फॉर न्यू मोर, नेक्स्ट इज़ कश्मीरी और इसी तरह से बहुत कुछ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।